हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आया हूँ सैड शायरी। अगर शायरी का एक भी लाइन पसंद आए ना तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलो शायरी स्टार्ट करते हैं। इन आँखों में सूरत तेरी सुहानी है, इन आँखों में सूरत तेरी सुहानी है। मोम की तरफ पिघल रही ये मेरी जुबानी है, मोम की तरफ पिघल रही ये मेरी जुबानी है। जिस तरह सितम हुए थे हम पर, जिस तरह से सितम हुए थे हम पर, मर जाना चाहिए था पर जिंदा है ये बड़ी हैरानी है। मर जाना चाहिए था पर जिंदा है ये बड़ी हैरानी है।